Hello and welcome all my students in our YouTube channel. Students, I hope you all must be fine and enjoying your studies through our YouTube channel. Students, we were discussing about poverty, and in poverty we have discussed about its meaning, we can say. Now we will be discussing certain more facts and figures about poverty today. Students, poverty can be divided into two parts. One is relative poverty and the second one is absolute poverty. What does the word relative mean? Relative means to have relation with someone, right? In the terms of poverty, if we say that how poverty is related to something, let's see. Suppose X is there and his monthly income is rupees 1000. Y is there, his monthly income is 10,000, and Z is there and his monthly income is 50,000, right? So X is relatively poor to Y and Y is relatively poor to Z, right? If we say about Y, he is relative richer than X, but he is not as rich as Z is there, fine. So if we say about poverty, if we compare one's income with somebody other's income and we see that how much income that person is earning, if we compare it, so if by comparing X, Y and Z, we can say that Z is the most richest person and Y is in the middle. But this is known as relative poverty when we are comparing someone. Friend, suppose, let's take an example. This is Mr. X. This is Mr. Y. And this is Mr. Z. These person are totally different from each other. X is there. He works on a daily basis. Right? Daily basis he earns wages. Wages means somebody is dependent, he is a labor. Labor in the construction side. Right? And he earns rupees 100 per day, right? And suppose some extra expenses, efforts he is being put in, and he is earning rupees, we say 10,000 per month, right? And this Mr. Y is in job, his monthly income is 30,000 and he wants that he should buy a car, but he can't pay its installment. While this person, he is in business and he wants to own a big house, one luxury car, right? If we say this, and this person is having a member of 10 in his family, 10 person are there in his family, in this family only 4 members are there, in this family only 4 members are there, right? In this, only one is a bread earner, that means only X is earning money. In this, only Y is earning money, in here also Z is earning money. But if we say about their monthly income, it is Y is richer than X and Y is poorer than Z. Fine. लेकिन अगर हम उनकी इच्छाओं और पॉवर्टी की बात करें तो इनके पास अपना खुद का हाउस नहीं है, they don't have their own house, ठीक?
उनके पास जो ये 10 नंबर की 10 मेंबर्स की फैमिली है, उनके पास हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी नहीं है, ठीक है, और डिपेंडेंसी लेवल ज्यादा है। इनके पास सब कुछ सही है, लेकिन ये चाहते हैं कि कार अफोर्ड कर सके, जो कि इनके लिए भी थोड़ा मुश्किल है। जेड की बात करें, इनके पास बहुत है इनकम जो है कम से कम 1.5 लाख रुपए महीने आती है, बिजनेसमैन है ये, और ये चाहते हैं बहुत बड़ा घर हो इनका और एक लग्जरी कार हो। कार इनके पास ऑलरेडी है लेकिन ये लग्जरी कार है, तो हम क्या इन लोगों में से किसी को पॉवर्टी कहेंगे? देखिए, इनके सारे बेसिक रिक्वायरमेंट जो होती है वो फुलफिल कर लेते हैं। ये भी अगर हम ये कहें कि हम बहुत 4-5 बंगलों चाहते हैं और हम बोले हम पॉवर्टी की लाइन के नीचे, तो हम उसको ये नहीं कहेंगे पॉवर्टी लाइन के परसेंट नीचे है, ना ही हम इनको कहेंगे, क्योंकि इनके जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो ये फुलफिल कर लेते हैं। कार एक लग्जरी आइटम में है तभी भी ठीक है, नहीं है फाइन। लेकिन अगर हम एक्स की बात कर रहे हैं तो ये अपने घर के जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो उनको फुलफिल नहीं कर पा रहे थे। दिस पर्सन इज अ पर्सन हु विल बी कॉल्ड एज पर्सन ऑफ पुअरर, ही विल बी नोन एज पुअरर और द बिलो पॉवर्टी लाइन। नाउ नेक्स्ट वीक अबाउट एब्सोल्यूट पॉवर्टी, इसी में से निकल के आएगा। एब्सोल्यूट पॉवर्टी मीन्स अ पॉवर्टी इन विच अ पर्सन इज नॉट एबल टू फुलफिल हिज बेसिक रिक्वायरमेंट्स ऑफ लाइफ। लाइफ क्या चाहिए? बेसिक रिक्वायरमेंट में फूड चाहिए, रोटी चाहिए हमें, वी नीड्स टू हैव क्लोथ्स, रोटी, कपड़ा, मकान, हाउस, ठीक है, मूवी भी आई थी रोटी कपड़ा मकान। उसके बाद हमें एजुकेशन फैसिलिटी चाहिए, हेल्थ फैसिलिटी चाहिए। अगर कोई पर्सन है जो अपनी ये जो 5 मेन रिक्वायरमेंट है उसको वो फुलफिल नहीं कर पा रहा है, तब हम बोलेंगे कि वो एब्सोल्यूट पॉवर्टी के अंदर आ रहा है, ठीक है। रिलेटिव पॉवर्टी का मतलब होता है कि हम किसी से रिचर है और किसी से पुअर है। अगर कोई इंसान अपने बेसिक रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल नहीं कर पा रहा है, रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा और स्वास्थ्य, तब वो एब्सोल्यूट वो जो है हम उसको पॉवर्टी लाइन के नीचे कहेंगे। अगर सब कुछ करने के बाद हम कार चाह रहे हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा ये लग्जरी आइटम्स में हो गए, तो हम ये नहीं कहेंगे भैया हम पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं। या फिर एक पर्सन जो 1.5 लाख रुपए महीना कमा रहे हैं, सब कुछ सही चल रहा है और वो चाहता है कि मैं भी जिस घर में रह रहा हूँ मुझे और उससे बड़ा घर चाहिए, ठीक है, तो उसको भी हम ये नहीं कहेंगे कि वो पॉवर्टी लाइन के नीचे, क्योंकि उसकी जो बहुत आलिशान घर की जो कामना है वो नहीं पूरी हो पा रही है। We cannot see this person as poverty because they need to have fulfilled certain criteria for it to be known as a poor person or a person who is living below the poverty line. Let's see then what do you mean by poverty line. It refers to the per capita monthly expenditure which enables a person living in rural area to get 2400 calories per day and person living in a urban area to get 2100 calories per day. Right? अगर कोई रूरल एरिया में रह रहा है और कोई अर्बन एरिया में रह रहा है, रूरल एरिया में रह रहा है तो उसको 2400 कैलोरी चाहिए और अर्बन में है तो उसको इतनी कैलोरी। कैलोरी मतलब जैसे कि हम लोग फूड खाते हैं तो हर फूड रिक्वायरमेंट का कुछ कंटेंट होता है, कैलोरीज मिलती है कि भाई कहते हैं बहुत ही कैलोरी गिविंग फूड है, शुगर है, मैदा है, तो हम उसे अवॉइड करें। क्यों? क्योंकि उससे बहुत जल्दी मोटापा गेन हो जाता है। तो अगर हम कैलोरीज की बात करते हैं तो एक इंसान जो एक न्यूट्रिशियस फूड खाता है तो उसमें इतनी कैलोरी उसको मिलती है। तो जो अर्बन रूरल एरिया में है तो उनको 2400 कैलोरीज एंड अर्बन 2100 कैलोरीज पर डे की रिक्वायरमेंट, मतलब कि जो उनका मील बन रहा है एक दिन में उनको इतना न्यूट्रिशन पर हेड पर डे पर मेंबर को मिलना चाहिए। मतलब कि अगर इनके फैमिली में 10 मेंबर हैं तो 10 मेंबर्स की जो ये रिक्वायरमेंट है ये रूरल एरिया में अगर रह रहे हैं तो इनटू हम 10 कर देंगे, तो सारे पर्सन को इतनी इतनी कैलोरीज पर हेड चाहिए।
अर्बन एरिया में है तो हम उसको उसके फैमिली के मेंबर के साथ रखेंगे, ठीक है। मतलब इतनी रिक्वायरमेंट तो उस पर्सन को चाहिए ही चाहिए होती है। अब ये देखिए इतना डिफरेंस क्या है बिटवीन अर्बन एरिया एंड रूरल एरिया, बिकॉज द पर्सन लिविंग इन अ रूरल एरिया हैज टू परफॉर्म सर्टेन वेरी हार्ड फिजिकल एक्टिविटीज, दे आर एंगेज इन फार्मिंग एंड फार्मिंग को रिलेटेड एक्टिविटीज लाइक कंस्ट्रक्शन एंड थिंग्स लाइक दैट, इन विच दे रिक्वायर स्ट्रॉन्ग फिजिकल वर्क राइट विच बर्न्स लॉट्स ऑफ देयर कैलोरीज, सो दैट्स व्हाई द कैलोरी रिक्वायरमेंट इन रूरल एरिया इज मोर एज कम्पेयर इन अर्बन एरिया। इन अर्बन एरिया वेन द पीपल आर स्किल्ड एजुकेटेड then they don't have to perform so much of their physical work, they are dependent upon mental work, right, the mental work they are doing, so calorie requirement is not much, that's why their calorie requirement is low as compared to the rural India, right. I hope this much is clear, so let's know some more facts about poverty. Friends, you might have heard from your grandparents that in their childhood or at their time when they were young, the things were very much cheaper. हमें एक रुपए में या पचास पैसे में तो हम इतना गेहूँ मिल जाता था, अनाज मिल जाता था, ठीक है, और बीस रुपए में तो हम पूरा दिन मतलब महीने का खर्च चला लिया करते थे, कि रूम का किराया बहुत हुआ कम हुआ करता था, 500 रुपए अगर किसी की सैलरी हो जाती थी तो उसे बहुत ही रिच कंसिडर किया जाता था। ऐसा क्यों था? और अब देखिए कुछ भी नहीं आता उनके साथ उतने रुपयों में, क्यों होता जाता है कि वो जो पैसे क्या पैसे की वैल्यू कम हो गई या फिर महंगाई कितनी बढ़ गई, ये महंगाई कितनी बढ़ी, पैसे की वैल्यू कम हो गई या लोगों की थिंकिंग चेंज हो गई, चलिए जानते हैं कैसे है। अब आखिर पॉवर्टी को हाउ वी कैन मेजर फाइन, उसको अगर हम ये कहते हैं कि ये पर्सन बिलो द पॉवर्टी लाइन है या फिर अबव द पॉवर्टी लाइन है, तो कुछ क्राइटेरिया तो बना होगा जिसके बेसिस पे हम उसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं, तो लेट्स स्टडी कि वो क्राइटेरिया कैसे है, ठीक है। देयर आर टू मेजर्स बाय विच वी कैन मेजर द पॉवर्टी, फर्स्ट वन इज एक्सपेंडिचर मेथड। एक्सपेंडिचर क्या होता है? जिसको हम खर्च कहते हैं, ठीक है, जो हमारा जैसे कि सपोज किसी की मंथली इनकम 10,000 है तो और उन्होंने 8,000 खर्च कर दिए, तो ये क्या है? 8,000 क्या है? एक्सपेंसेस है। तो हम जो मेथड पढ़ेंगे वो एक्सपेंडिचर मेथड से पॉवर्टी को निकाला है। सेकंड वन इज हाउ टू कैलकुलेट पॉवर्टी ऑन द बेसिस ऑफ इनकम मेथड, यहाँ पे खर्चे के थ्रू, यहाँ पर इनकम के थ्रू। सो लेट्स सी, इन एक्सपेंडिचर मेथड व्हेन अ पर्सन इज लिविंग इन अ rural area his calorie requirement is this much, when a person is living in an urban area then his calorie requirement is this much, and these calories are converted into money value along with the minimum money value of other basic items, matlab ki agar inki itni calorie hai requirement hai to itni calorie requirement ko fulfill karne ke liye unko kitne पैसों की कितने पैसे खर्च करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर उनकी 5,000 इनकम है तो और इतनी इनकी न्यूट्रिशन है तो इतनी न्यूट्रिशन को पाने के लिए उनको 5,000 में से कितने रुपए खर्च करने पड़ेंगे, अगर उनकी जो इनकम है वो इससे ज्यादा होती है कि हमारा ये सारे एक्सपेंडिचर करने के बाद हमारी इनकम बची रह जाती है, देन द पर्सन इज अबव द पॉवर्टी लाइन। एंड फॉर example, if the expenditure which is done on this calorie consumption is more than their income, then वो लोग below the poverty line. Expenditure income method में भी समझ लेते हैं। ये क्या होता है? एक census, जैसे कि हमारे पास data होते हैं, census होती है, वो पूरा population का निकालती है data, इतने time में इतनी population है। उसी type से एक हमारे यहाँ report आई थी 2011 and 12, उन्होंने कहा था जो बिलो द पॉवर्टी लाइन फॉर रूरल एरियाज वॉज फिक्स्ड, कि अगर कोई रूरल एरिया में रहता है और उसकी इनकम 816 रुपए है पर कैपिटा पर मंथ फॉर अर्बन एरिया, ठीक है, तो वो बिलो द उस पॉवर्टी लाइन
अगर ये लाइन होगी, ठीक है, नीचे है कम है इससे रिक्वायरमेंट, तो बिलो द पॉवर्टी लाइन, ऊपर है तो अबव द पॉवर्टी लाइन। और शहरों में 1000 रुपए फिक्स कर दिए, ठीक है। अगर कोई पर्सन 1000 रुपए कमा लेता है और अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट उसकी फुलफिल हो जाती है, दैट ही इज अबव द पॉवर्टी लाइन। और अगर वो नहीं कर पाता है तो बिलो द पॉवर्टी लाइन। फाइन, होता क्या है, अब देखिए दो चीजें हैं जो बिल्कुल डिफरेंट है। इफ यू टॉक अबाउट ए कैलोरीज, द रूरल रिक्वायरमेंट वॉज मोर एज कम्पेयर टू द अर्बन रिक्वायरमेंट, बट इफ यू कंपेयर विद द इनकम, द रूरल इनकम इज लोअर एंड द अर्बन इनकम इज हायर। व्हाई इट सो? बिकॉज इन अर्बन एरिया द पर्सन हु आर लिविंग इन पॉवर्टी लैंड इन द अर्बन एरियाज, द कॉस्ट ऑफ लिविंग इन द अर्बन एरिया इज हायर एज कम्पेयर टू द बिल्स, इज़न्ट इट? व्हाई? Because they are depending, like the person who are below the poverty line, ruler in urban area, if you say, they are rickshaw puller, daily wages they are working, they are maids in the houses, and so many people. So their income as compared to the rural areas is higher, fine. But why? Because in urban areas, their living expenses is more. Doodh, dahi, sab cheez to mehenga milta hai shaharon mein. अगर हम गांव के कंपेयर में करें, अगर गांव में हैं जो फार्मर्स हैं या फिर लैंडलेस लेबरर्स हैं, दे आर वर्किंग, बट इवन दो दे आर हैविंग देयर ओन हाउस, उनके पास कम से कम उनके पास घर का घर तो है रहने के लिए, झोपड़पट्टी से लेकिन घर तो है, लेकिन यहाँ पे जो अर्बन एरियाज में है तो उनको बहुत ही मुश्किल ना रूम रेंट भी देना पड़ता है और शहर में चीजें भी महंगी मिलती हैं। तो इसीलिए जो एक इनकम रखी गई है वो जो अर्बन एरिया में जो लोग बिलो द पॉवर्टी लाइन है अगर उनका हाउसिंग रिक्वायरमेंट है पैसों का रखती है कि अगर उससे कम है पर इनकमेटर तब वो बिलो द पॉवर्टी लाइन है। लेकिन अगर गांव में है लैंडलेस फार्मर्स है इस टाइप के फार्मर्स है तो उनका 816 रुपए ही है, अगर इतना भी वो कर लेते हैं तभी वो पॉवर्टी लाइन के ऊपर हो जाएंगे। अब बात ये आती है कि अगर हम एक्सपेंडिचर मेथड की बात करते हैं तब हमारे पास यह है कि उनको हम कन्वर्ट, जितने भी स्ट्रेटजी के कैलोरीज रिक्वायरमेंट आ गई, इनकम भी आ गई, एक्सपेंडिचर भी आ गए, लेकिन अगर फैमिली के मेंबर ही बहुत ज्यादा हैं और एक ही पर्सन है पैसे कमाने वाला या 2% है पैसे कमाने वाले, लेकिन उनको पालन पोषण रोटी कपड़ा मकान शिक्षा स्वास्थ्य सबकी जरूरत है, तो अगर उसको रिक्वायरमेंट को अच्छे से फुलफिल नहीं कर पाएंगे, दैट्स व्हाई द कंडीशन इज वर्स इफ द फैमिली मेंबर्स आर मोर, फाइन। इन द अपकमिंग लेक्चर्स वी विल बी डिस्कसिंग व्हाट आर द मेन कॉजेस दैट गिव्स बर्थ टू द पॉवर्टी। इवन आफ्टर सो मेनी इयर्स ऑफ आवर इंडिपेंडेंस वी आर फाइटिंग, येट 27 crores ऑफ पीपल इन आवर कंट्री आर लिविंग बिलो द पॉवर्टी लाइन। इट्स रियली वेरी शॉकिंग एंड इट्स वेरी सैड टू से these facts and figures, but yes, this is the truth of Indian economy, that after so many years of independence we are still struggling for our daily 2 meals bread, because the population is increasing at a very higher rate as compared to the other living resources or other sources which fulfills the requirements of these ever increasing population. So population is also one of the major factor. Now if the family members are more, so obviously the requirements are going to be distributed. So these are the two methods by which we can measure the poverty level, fine. So let's study and know some more about poverty. Let's take an right example and study the concept. Like suppose in a rural area there is a family of 5 members and their monthly expenditure comes around 3000, right? So their per capita can be divided by 5 members are there, so 600 rupees, right? And suppose at that very time when this data was taken, according to the rural area, a rural requirement, suppose the minimum requirement was 400, right? The estimate which was given by the government, it's suppose 400 rupees. I'm just taking an example.
So it is this 400 is this 600 is less more than the basic requirement. So these people will be known as the above poverty line. Suppose this ratio has suppose it is rupees 800 उनका आना चाहिए था कम से कम जो बेसिक रिक्वायरमेंट गवर्नमेंट ने फिक्स किया लेकिन ये 600 पे है तो ये बिलो द पॉवर्टी लाइन होते हैं. इस तरह से हम रिक्वायरमेंट को निकालते हैं. लेट्स टेक द एग्जांपल ऑफ एन अर्बन एरिया. फाइन देयर इज अ फैमिली ऑफ 5 मेंबर्स एंड मंथली एक्सपेंडिचर इज 2500. अगेन वी विल बी कैलकुलेटिंग वी हैव गॉट 500 रुपीज. सपोज in the urban areas their requirement was 800 rupees then yahan pe deficit hai difference hai dono mein to ye below the poverty line hote. Suppose agar ye requirement urban area ki 300 hoti aur inka answer aaya hai 500 to ye above the poverty line kehlate. Fine to ye kuch method hai isliye humne kaha na ki jo ye फैमिली का साइज है वो छोटा हो और जो इनकम के स्रोत हो वो ज्यादा हो तो ऑब्वियसली ये ज्यादा सिमिलैरिटीज नहीं रहेगी. ठीक है. आई होप दिस कॉन्सेप्ट मस्ट बी क्लियर टू यू ऑल. यस स्टूडेंट्स नाउ लेट्स स्टडी सम फिगर्स व्हिच टेल्स इंसिडेंट ऑफ पॉवर्टी इन इंडिया. व्हिच स्टेट इन इंडिया इज वेयर द मोस्ट ऑफ द पीपल आर लिविंग बिलो द पॉवर्टी लाइन and things like that. If we talk about the state, we have taken this side state and this side area in percentage. If we talk about Bihar, 33.7% are below the poverty line. In Orissa, 32.6%. Assam, 32%. Madhya Pradesh, 31.6%. Uttar Pradesh, 29.4%. Karnataka, 20.9%. West Bengal, 20%. महाराष्ट्र 17.4, गुजरात 16.6, राजस्थान 14.7, तमिलनाडु 11.3, हरियाणा 11.2, आंध्र प्रदेश 9.2, पंजाब 8.3, हिमाचल प्रदेश 8.1, केरला 7.1. सो यू कैन सी देयर इज लॉट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन दीज टू फिगर्स. ऑल्दो बोथ the states are the part of Indian country, but there is difference in the people living below the poverty line. Let's discuss some of their reasons. If we talk about Kerala, the most important part we all know, since ancient history, Kerala is known for its spices, right? So they have tried their best to promote their spice industries. Apart from this, they have worked a lot for the development of their human resources. If we talk about the literacy rate in India, the Kerala is a country where most of the literacy cases, they means that literacy is higher as compared to other states. Even the female literacy rate is very high if we compare to Bihar, UP and other states. If we talk about Punjab, Haryana and Kashmir, if we say, so Kashmir and things like that, Kashmir, Himachal Pradesh, these are known for their tourist places. So they have taken measure to promote their tourism and their GDP and their development has gone. If we talk about Punjab and Haryana is here. Punjab and Haryana and some part of eastern Uttar Pradesh. In these states, the grain revolution was very much successful. So their agricultural production is very much higher as compared to the other parts of the country. So the grain revolution has given them a bounce in the increasing the standard of living of the people. If we talk about Odisha and other states, if we talk about Maharashtra, over here also, because so many people migrate from other rural areas to these metropolitan cities,
in search of employment. And when they get the employment, or we can say the rural urban poverty is there, because they are bound to live in slum areas. Their proper sanitation facility is not available, drinking facility is not available. They have to earn something. They are busy in rickshaw pulling. They are working as a maid in somebody's houses. They are busy in construction site. Daily wages they are working. So that at least they should fulfill their stomach and the stomach of their family members. Apart from them, they have to give money to their families which are living in the villages also. So lots of burden are there on the people who are living on these various areas. So different states of our country, itself, they are having different poverty lines, different standard of living, different per requirement is there. If not about India only, if we talk about other parts of the country also, poverty line, poverty requirement is different for other places. Because if we talk about Western countries, say if we talk about USA, Canada, over there, if a person is not having a four-wheeler car, then that person is treated as a poor person. But still in India, if a four-wheeler is treated as a person, luxurious item, fine. To go a luxury ka कह सकते हैं सामान माना जाता है, लेकिन विदेशों में क्या है, जिसके पास फोर व्हीलर नहीं है तो गरीबी रेखा के नीचे ही माना जाता है व्यक्ति, लेकिन इंडिया में इसका स्टैंडर्ड कुछ और ही होता है। तो ये कंसर्न टू पर्सन, कंट्री टू कंट्री वेरी करता रहता है, ठीक है। तो इसलिए ये है कि अगर हम ये कहें कि जितना वेस्ट बंगाल का कैलोरी रिक्वायरमेंट है उत्तर प्रदेश में उतना होगा, वो नहीं होगा, क्योंकि वो वहां की कैपिटल पर कैपिटल इनकम रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाया जाता है। ओवरऑल एक कंट्री का जो है वो बना दिया जाता है, लेकिन एक लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो अर्बन एरिया और रूरल एरिया का हमेशा डिफरेंट रहेगा, एक्सपेंडिचर हमेशा डिफरेंट रहेगा, कैलोरी रिक्वायरमेंट हमेशा डिफरेंट होता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे फिगर्स थे, फैक्ट्स थे, जिससे हमने ये जाना कि हमारी कंट्री में ही कितने डिफरेंसेस हैं पॉवर्टी लाइन को लेकर। सो लेट्स स्टडी सम मोर थिंग अबाउट इट।